ये देखिए शतरमुर्ग। पीछे नॉइस मतलब आपको बहुत ज़्यादा आ रही होगी। इस टाइम हम बैठ चुके हुए हैं राफ्ट वाली गाड़ी में, मतलब कि ये मैक्स टाटा सुमो जो भी कह लो। अभी हम 8 बंदे हैं, लक्की और ईशान रह चुके हैं। अभी हम 8 लोग हैं, लक्की और ईशान रह चुके हैं। राफ्टिंग करते हैं, लेट तो बहुत हो चुके हुए हैं। आई थिंक 2 या 3 बज चुके हैं। भैया ने बहुत लारे लगाए, बहुत ज़्यादा, पर कोई बात नहीं। हम राफ्टिंग करके फिर आपको मिलते हैं। थोड़ा उससे पहले भी शूट करेंगे, बाकी आपको दिखाते हैं। ये देखिए शतरमुर्ग। Hey शतरमुर्ग, hey bro, hey bro, yo bro, Yeah, you. yo bro, yo bro, yo bro. How are you? चेक करो, पहुंच चुके हुए हैं शिवपुरी ये राफ्टिंग के लिए। यहाँ बैच तैयार हो रहे हैं। ऐसे ही हमें भी मतलब कि बैच में ही 8 लोग हैं, हम 2 अलग जाएंगे। बाकी तब के लिए वेट कर रहे हैं कि 2 वो भी आ जाएं, उनका इंतज़ार हो रहा है। बाकी आप चेक करिए, ये व्यू तो आपने पहले ही बहुत बार देखा होगा बहुत सारे लोगों की वीडियोस में, पर ठीक है आगे चल के देखते हैं कि कैसा रहता है आज का। और कल मैं कोशिश करूँगा कि शिवपुरी से राफ्टिंग ना करूँ, इससे आगे जो भी मतलब 24 किलोमीटर की राफ्टिंग होती है वो करेंगे कल हम। ये आज शिवपुरी करेंगे, कल 24 किलोमीटर वाली। बोले गंगे वही हिप हिप, जोर से बोलो, खाली ये बोलेंगे हिप हिप। अरे ये बोलेंगे खाली हिप हिप। सुनो करो। बहुत लंबा सेक्शन है पानी में जाने का। लेट्स गो फॉरवर्ड, पैडल फॉरवर्ड टीम। चलो फॉरवर्ड करो भाई, फॉरवर्ड करो। चलिए फॉरवर्ड। और स्टॉप, बैक मार स्टॉप। चलो फॉरवर्ड, नो मारना है घुसाना बोर्ड, साइड में लगा घुसाएगा। चलिए फॉरवर्ड, नो मारना यार, स्टॉप। बोल के प्रोवाइड कर दो। फॉरवर्ड, पहले फॉरवर्ड टीम, नो मारना काम चलिए फॉरवर्ड। नो मारना कहाँ ले जा रहा है यार, तुम देख रहे हो आप देख रहा हूँ नीचे बन रहा है, सीसी के नीचे बन रहा है। स्टॉप, चलो चलो फॉरवर्ड, आज की जो भैया और स्टॉप। चलिए लेट्स गो फॉरवर्ड, पैडल फॉरवर्ड। इधर देखो सारे कैमरे में, बोले गंगे मैया का हिप हिप। और थैंक यू टीम, गुड पैडलिंग, गुड टीम वर्क। चलिए फॉरवर्ड, कम ऑन। हेलो स्टॉप, स्टॉप। अरे मजाक मत करो, मैं ठीक है उधर से चलेंगे ब्रो। फॉरवर्ड
हेलो सुन लो यार Let's go forward, forward. Oh, they go get my okay. Go get my okay. Yeah. बोले अरे रुको साबर करो बोले तिलमिली दो धड़ाका तू ता करो ना बोले तिलमिली दो धड़ाका हाँ ये लो चलो क्या हुआ भाई बम बम बोले बोनस तुम बोलो मेरे को नहीं आता बोलना वीडियो बन रही चलो भैया बोलेगा क्या भैया चलो आप फॉरवर्ड ये डाउनलोड निकाल करके गंगे भैया के भाई रस्सी मत छोड़ो पानी उछालो मेरे ऊपर नहीं अपने ऊपर उछालो अरे क्या पैर है उसे पकड़ना भाई उसे पकड़ो क्या पैर है वो पकड़ के लाओ उसे भाई हेलो रस्सी मत छोड़ना यार भाई नीचे पहुंच जाएगा वीडियो क्लिपिंग कर लेना फोटो से ऊपर को चलो ऊपर को क्लिप ले लेना मेरा वीडियो बन रही पूरी ऊपर चलो ऊपर पूरा एक्शन कैमरा है खींचो इस बोर्ड को खींचो उधर इधर को चलो लात मारो फिर दूर जाओ उधर रस्सी मत छोड़ो ब्रो यार आप आगे बढ़ जाओगे क्योंकि हवा चल रही बोट की रफ्तार कम हो जाएगी बोले क्योंकि भैया खा गाइस मजा वीडियो बन रही ऊपर को चलो ऊपर स्विमिंग तो सबको आती है ऊपर को चलो ये रस्सी हाथ में रखना बस ऊपर आ जाए कार में करके उधर पत्थर आ रहा ऊपर का हो अरे हेलो इधर आओ भैया इधर इधर
ਗੰਗਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਫਟਿੰਗ ਕਰਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੜਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਮਰ ਕੇ ਨਹਾਣ ਵਾਲੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਅਸੀਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਓਹੋ ਮੈਂ ਵੀ ਉੱਧਰ ਹੀ ਜਾਣਾ ਹਰੀਓਮ ਕਿੱਥੇ रस्सी में छोड़ना भैया जैसे कि आप देख रहे होगे हालत चेंज हो चुकी हुई है, मतलब कपड़े भी चेंज हो गए हैं, हालत भी चेंज हो चुकी हुई है और राफ्टिंग करके आ चुके हैं शिवपुरी से। कल से फिर एक और प्लान है, कल फिर हम शायद एक बार राफ्टिंग करेंगे, वो भी आप सब लोग देखेंगे क्योंकि हमने आज वाली भी शूट की है, आज वाली भी हमने गोप्रो से शूट की है, वो भी आप क्लिप बीच में ऐड करूंगा मैं। करो पता नहीं कितनी देर से ट्रैफिक में ही फंसा हुआ हूँ, क्या करे अब इंसान, ट्रैफिक में फंसा पड़ा हूँ अभी भी बहुत देर। रोड ऑफ रोड ट्रैक ही है, मतलब जहाँ हमने कैंपिंग करनी है। आई थिंक मेरे को पता नहीं, वो लोकेशन भी हो सकती है सामने, आप चेक करिए वो भी स्टे इन कैंप। बाकी मेरे को क्लियर नहीं है कि वो लोकेशन है या कोई और है, बट ये रास्ता बड़ा बेकार है, मतलब जहाँ से ये रास्ता है जो भी है बड़ा बेकार है। 1-1.5 किलोमीटर का रास्ता है ये, आई थिंक रात को आने के तो लायक ही नहीं है ये रोड।